कविता बोलता हूं कि जैसे लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवार पर 100 बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस बढ़ता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना न कभी अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। करने वालों की कभी अली हार बहुत सुंदर। तो ऐसे कई सारे जो वृद्धाश्रम होते हैं, कई सारी ऐसी बेटियां हैं जी अंध है, जी उन्हें दिखता नहीं है, तो उनके पास मैं जाता हूं तो ऐसी कुछ मोटिवेशनल कविता है